तो बच्चों आज हम पढ़ेंगे बिजनेस स्टडी का चैप्टर नंबर 1, नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट। मतलब मैनेजमेंट का क्या नेचर होता है, क्या उसका इम्पोर्टेंस होता है। पहला क्वेश्चन है डिफाइन मैनेजमेंट। मैनेजमेंट क्या है? अकॉर्डिंग टू सी एस जॉर्ज, गेटिंग थिंग डन विद द हेल्प ऑफ अदर्स is called management, but this definition is not correct for the modern business organization. सी.एस. जॉर्ज के अकॉर्डिंग दूसरों से कार्य करवाना या दूसरों की हेल्प से कार्य को पूरा करना क्या कहलाता है? मैनेजमेंट कहलाता है। बट ये डेफिनेशन करेक्ट नहीं है। किसके हिसाब से? मॉडर्न कंसेप्ट के हिसाब से। ये जो डेफिनेशन है ये ओल्ड डेफिनेशन है और ट्रेडिशनल डेफिनेशन है। नए कंसेप्ट के हिसाब से जो डेफिनेशन है वो है मैनेजमेंट में बी डिफाइंड एज क्रिएटिंग एन इंटरनल एनवायरनमेंट ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन वेयर एवरीवन इज वर्किंग टुगेदर टू अचीव द ऑर्गेनाइजेशन गोल इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। मतलब हमें ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ऐसा माहौल बनाना चाहिए जहां पर सब एक साथ मिलजुल कर कार्य करें अपनी ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अचीव करने के लिए इफेक्टिवली एंड efficiently. Now, question number 2, management as a process. The process of management can be defined as a series of interrelated steps including planning, organizing, staffing, directing and controlling the activities of the organization. देखिए मैनेजमेंट क्या है? मैनेजमेंट एक प्रोसेस है, एक प्रक्रिया है जिसके अंदर बहुत सारे इंटरलेटेड स्टेप्स होते हैं। तो वो स्टेप्स कौन कौन से होते हैं? वो स्टेप्स होते हैं प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग द एक्टिविटीज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। हमारी ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी एक्टिविटीज है उनको क्या किया जाता है? कंट्रोल किया जाता है। नाउ मैनेजमेंट एज अ प्रोसेस कैन बी डिवाइडेड इनटू 3 ग्रुप्स विच आर एज फॉलोज। जो मैनेजमेंट एक प्रोसेस है उसको हमने कितने ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया? 3 ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया। तो फर्स्ट ग्रुप है वो क्या है? फर्स्ट ग्रुप बनता है हमारा बिकॉज मैनेजमेंट एज अ सोशल प्रोसेस। मैनेजमेंट क्या है? एक सोशल प्रोसेस है। मैनेजमेंट प्रोसेस इज अ सोशल प्रोसेस बिकॉज द एक्टिविटीज इन्वॉल्व इन द अचीवमेंट ऑफ गोल आर ओनली रिलेटेड विद द रिलेशन विद द पीपल। देखिए मैनेजमेंट एक सोशल प्रोसेस कैसे है? हमारी ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे बंदे काम करते हैं या बहुत सारे बंदे हमारे ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए हैं। वो कौन कौन जुड़े हुए हैं? कस्टमर जुड़ा हुआ है, बैंकर्स जुड़े हुए हैं, शेयर होल्डर्स जुड़े हुए हैं, ठीक है। हमारी ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉइज कार्य करते हैं। तो ये सारे बंदे कहाँ से आते हैं? ये सारे बंदे एक सोसाइटी से आते हैं। तो इसलिए मैनेजमेंट क्या है? मैनेजमेंट एक सोशल प्रोसेस है। हमें इन सभी बंदों के साथ में क्या करना पड़ता है? इंटरेक्शन करना पड़ता है। एग्जांपल पढ़िए, अ मैनेजर ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन interact with the employees as well as the customer, banker, shareholder etc which is a social process। ठीक है, कोई भी कंपनी का मैनेजर इन सब बंदों से, किससे? कस्टमर से, बैंकर से, शेयर होल्डर से इंटरेक्ट करता है। ये क्या कहलाता है? ये एक सोशल प्रोसेस कहलाता है। नाउ सेकंड, मैनेजमेंट इज ए इंटीग्रेटिंग प्रोसेस। इंटीग्रेटिंग मतलब ब्रिंगिंग together. It is an organization the human being worked with non-human resources like machine, material like management integrate the effort of the human being with the non-human resources। एक इंटीग्रेटेड प्रोसेस है मैनेजमेंट। इंटीग्रेटेड मतलब इकट्ठा करना, एक साथ इकट्ठा करना। किस किस को इकट्ठा करना? ह्यूमन और नॉन ह्यूमन रिसोर्सेज को इकट्ठा करना, उनमें एक रिलेशन मेंटेन करना, उनको एक उनके एफर्ट को जॉइंट एफर्ट में बदलना। मीन्स ह्यूमन रिसोर्सेज को नॉन ह्यूमन रिसोर्सेज पे पुट करना, उनका रिलेशन फिक्स करना। दैट इज कॉल्ड इंटीग्रेटिंग प्रोसेस। थर्ड वन इज मैनेजमेंट इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस। मैनेजमेंट इज नॉट रिलेटेड टू हैंडलिंग ह्यूमन एंड नॉन ह्यूमन रिसोर्सेज। इट इज रिलेटेड विद at a point of time, rather it is a continuous process. It involves continuous handling of the problem of the organization। भाई मैनेजमेंट क्या है? कंटिन्यूस प्रोसेस है। ये कभी ना खत्म होने वाली एक प्रक्रिया है। मतलब जब तक ऑर्गेनाइजेशन रहेगी तब तक मैनेजमेंट भी रहेगा, तब तक मैनेजर भी रहेगा, तब तक मैनेजर को कार्य करना पड़ेगा। ये नहीं है कि भाई मैनेजर ने एक दिन काम कर लिया और फिर पूरे 364 दिन फ्री रहा, ऐसा नहीं होता। जब तक ऑर्गेनाइजेशन का लाइफ है तब तक का मैनेजमेंट भी रहेगा, तब तक का उसकी प्रेजेंस भी
रहेगी। सो इट इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस। नाउ explain the activities of the management. Management as a activity means what managers do in the process of management. This include the following activities. एक मैनेजर की या एक मैनेजमेंट की क्या क्या एक्टिविटीज होती है। फर्स्ट, मैनेजमेंट एज ए डिसीजनल एक्टिविटीज। मैनेजर क्या करता है, बहुत सारे डिसीजन लेता है। पहला डिसीजन क्या लेता है वो, सबसे पहले वो गोल सेट करता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का, फिर प्लान को फॉर्मुलेट करता है, प्लान बनाता है, उन सभी एक्टिविटीज को इंटीग्रेट करता है, इकट्ठा करता है और कंट्रोल करता है। इट इज रिलेटेड विद द मेकिंग डिसीजन ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ decisions. For example, how much do we produce in a particular year or how to increase the growth of the organization. मेनली जो मैनेजर है उसके क्या डिसीजंस होते हैं, उसके डिसीजंस होते हैं गोल को सेट करना और अपने टारगेट को अचीव करना, और हमारी ऑर्गेनाइजेशन को कैसे हम ग्रो कराएंगे ये भी किसकी जिम्मेदारी बनती है, मैनेजर की जिम्मेदारी बनती है। हाँ बच्चों, एक बात आपको बताना चाहूँगा, मैनेजमेंट और मैनेजर एक ही चीज़ होती है। आप मैनेजर दिमाग में रख के समझोगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा सारे कंसेप्ट, अदरवाइज आप कंफ्यूज हो सकते हो। तो आपको दिमाग में क्या रखना है, एज ए मैनेजर दिमाग में रखना है। नाउ सेकंड पॉइंट, मैनेजमेंट एज अ इंफॉर्मेशन एक्टिविटी। इट इन्वॉल्व रिसीविंग एंड गिविंग इंफॉर्मेशन ओरली एंड रिटिंग। मैनेजर रेगुलरली कम्युनिकेट विद देयर सबऑर्डिनेट्स और डिफरेंट मैटर्स। मैनेजर का कार्य क्या होता है, इंफॉर्मेशन लेना और प्रोवाइड करना, किसको, अपने जूनियर को, सीनियर को। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ, सीनियर से तो क्या लेता है मैनेजर, इंफॉर्मेशन लेता है, कोई भी इंस्ट्रक्शन लेता है, उसे कहाँ पास करता है, अपने सबऑर्डिनेट्स को। सबऑर्डिनेट्स कौन होते हैं, उस मैनेजर के जूनियर्स जो उसके नीचे काम कर रहे हैं, वो क्या कहलाएंगे, सबऑर्डिनेट्स। तो मैनेजर क्या करता है, सीनियर से इंफॉर्मेशन लेता है या ऑर्डर लेता है या इंस्ट्रक्शन लेता है, और उसे कहाँ पे पास करता है, उसे पास करता है अपने सबऑर्डिनेट्स के पास में या जूनियर्स के पास में, उसे पास कर देता है। नाउ थर्ड, मैनेजमेंट इज ए इंटरपर्सनल एक्टिविटी। मैनेजमेंट क्या है, एक इंटरपर्सनल एक्टिविटी है। मीन्स टू manage something, interaction between two group is a very important, whether it is related with the solving problem or giving instruction. It involve activities relating to developing and maintaining relation with the people. समझ आ गई बात। मैनेजमेंट क्या है, इंटरपर्सनल एक्टिविटी है। मीन्स उसे एक रिलेशन मेंटेन करके रखना पड़ता है, किसके साथ में, अपने बंदों के साथ में। वो बंदे कौन कौन हो सकते हैं, वो सीनियर भी हो सकता है, वो जूनियर भी हो सकता है। हमें अपने जूनियर्स की प्रॉब्लम को रिजोल्व भी करना पड़ेगा, अपने सीनियर्स की इंस्ट्रक्शन को फॉलो भी करना पड़ेगा, हमें अपने जूनियर्स के साथ, सीनियर्स के साथ इंटरेक्ट भी करना पड़ेगा। तो ये कौन सी एक्टिविटी हो गई, ये इंटरपर्सनल एक्टिविटीज हो गई। नाउ एक्सप्लेन द लेवल ऑफ मैनेजमेंट। द मैनेजमेंट लेवल आर डिवाइडेड इनटू 3 कैटेगरी। हमारा जो मैनेजमेंट है उसको हमने 3 कैटेगरी में बांट रखा है। फर्स्ट, टॉप लेवल मैनेजमेंट, सेकंड मिडिल लेवल मैनेजमेंट एंड थर्ड वन इज लोअर लेवल मैनेजमेंट। पहला पढ़ते हैं टॉप लेवल मैनेजमेंट। इट कंसिस्ट ऑफ मैनेजर ऑफ हाईएस्ट लेवल, फॉर एग्जांपल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, चीफ, ये वो सब। ठीक है, अब देखिए ये सारे बंदे हैं बहुत सारे जो किस में एग्जिस्ट करते हैं, हमारे टॉप लेवल मैनेजमेंट में एग्जिस्ट करते हैं। चलो इनको भी पढ़ ही लेते हैं। पहला है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, planning and general manager, etc. The activities of this level of management is related with deciding long term goal and method of achieving these goals. ठीक है, जो हमारा टॉप लेवल मैनेजमेंट है वो एक तरीके से कंपनी का क्या होता है, ओनर होते हैं। मींस जितने भी हमारे कंपनी के जनरल मैनेजर है, जितने भी हमारे कंपनी के सीनियर मैनेजर्स है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर, हमारे कंपनी के डायरेक्टर, हमारी कंपनी के प्लानर, वो सब किस में आते हैं, वो आते हैं टॉप लेवल मैनेजमेंट में। तो इनका कार्य क्या होता है, इनका कार्य होता है की फंक्शंस पे डिसीजन लेना, लॉन्ग टर्म गोल्स को सेट करना, उन गोल्स को अचीव करने के लिए मेथड्स को फाइंड आउट करना। नाउ कम्स टू द मिडिल लेवल मैनेजमेंट। मिडिल लेवल मैनेजमेंट में क्या होता है, इट कंसिस्ट ऑफ डिपार्टमेंटल मैनेजर्स लाइक प्रोडक्शन मैनेजर, परचेज मैनेजर, सेल्स मैनेजर। They carry orders and suggestions downward and carry the problems upward. They coordinate the activities of the various units. मिडिल लेवल मैनेजमेंट में मोस्टली कौन लोग आते हैं,
डिपार्टमेंटल हेड्स आते हैं। डिपार्टमेंटल हेड्स कौन कौन से होते हैं? देख लीजिए हमारे जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें मेनली कितने डिपार्टमेंट होते हैं? परचेज डिपार्टमेंट, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, फाइनेंस डिपार्टमेंट, सेल्स डिपार्टमेंट। तो मेनली कितने डिपार्टमेंट हो गए हमारे? 4 डिपार्टमेंट हो गए। इन चारों डिपार्टमेंटल के जो हेड है मींस जो डिपार्टमेंटल मैनेजर्स है वो किस में आएंगे? वो सब मिडिल लेवल मैनेजमेंट में आएंगे। और वो चारों बंदे जो डिपार्टमेंटल हेड्स है या जो डिपार्टमेंटल मैनेजर्स है वो अपने अपने डिपार्टमेंट की सभी एक्टिविटीज को क्या करते हैं? कंट्रोल करते हैं, मैनेज करते हैं, कोऑर्डिनेट करते हैं। वो अपने जो जूनियर्स हैं उनकी प्रॉब्लम्स को ऊपर कैरी फॉरवर्ड करते हैं सीनियर मैनेजर के पास, और जो सीनियर मैनेजर्स की इंस्ट्रक्शंस होती है उनको पास करते हैं कहाँ पर? सबऑर्डिनेट्स के पास में, अपने जूनियर्स के पास में। ठीक है। थर्ड जो हमारा लेवल ऑफ मैनेजमेंट है वो है सुपरवाइजरी लेवल ऑफ मैनेजमेंट, या इसको हम कह सकते हैं ऑपरेशनल लेवल ऑफ मैनेजमेंट, या इसको हम कह सकते हैं लोअर लेवल ऑफ मैनेजमेंट। इट कंसिस्ट ऑफ फर्स्ट लाइन सुपरवाइजर। इसके अंदर कौन कौन आता है? इसके अंदर आता है फर्स्ट लाइन सुपरवाइजर, सेक्शन ऑफिसर, सेल्स ऑफिसर, स्टोर कीपर, फोरमैन, etc. They are directly concerned with the operative job of the worker. They try to solve the day-to-day problem of the worker. They are no managers below this level. देखिए ये सबसे लास्ट लेवल होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का। ये जो मैनेजर्स होते हैं इसके अंदर कौन कौन आता है? सुपरवाइजर आता है, सेक्शन ऑफिसर आता है, स्टोर कीपर आता है, फोरमैन आता है। इनकी जिम्मेदारी बनती है कि जो भी इनके नीचे लोअर लेवल के वर्कर्स काम कर रहे हैं, जो भी इनके नीचे वर्कफोर्स काम कर रही है, उनको ये कंट्रोल करे, मैनेज करे, कोऑर्डिनेट करे, इंस्ट्रक्ट करे, उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करे। ये किसकी जिम्मेदारी है? ये लोअर लेवल मैनेजमेंट की जिम्मेदारी